हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल सुमित आशीष में। मैं सुमित आज के लिए फिर से एक नई वीडियो के आज की मैं वीडियो आपको मैं एचडीडी को एसएसडी में कन्वर्ट करके मतलब चेंज करके बताऊंगा अपने लैपटॉप में। जैसे कि मेरा लैपटॉप है लेनोवो का, ठीक है, लेनोवो आइडिया पैड है 310। तो इसमें मैं अपने एसएसडी लगाऊंगा जो कि मैंने अभी मंगाई है फ्लिपकार्ट से। ये मुझे कुछ 2700 के समथिंग पड़ी जाके। तो 500 GB का एसएसडी है हमारे पास। तो इसे भी अभी हम अनबॉक्स करेंगे, साथ में इसे में आपको लगा के दिखाएंगे। तो चलिए हम इसमें रिप्लेस करते हैं और फर्स्ट इसके में एसएसडी हार्ड डिस्क को निकालेंगे जो भी इसमें लगा हुआ था। हमारे लैपटॉप में जो हार्ड एसएसडी यहाँ पे लगी हुई है, तो इसको हम ओपन करेंगे स्क्रू ड्राइवर से। तो सिंपली इसमें यहाँ पे एक नोच दिया होता है। कोई भी लैपटॉप को खोलोगे तो आपको सिंपली वहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दिए होते हैं, उस हिसाब से आप खोल सकते हो उसमें, ठीक है। तो हम इसको आप इसे रिमूव कर लेंगे, पीछे को खींचेंगे तो निकल आएगा ये हमारा ये हाँ एचडीडी है, ठीक है, हार्ड डिस्क। तो ये कुछ 1 TB का है, बट इसमें हम साइड में कहेंगे कि ये बहुत स्लो काम करता है मेरा, क्योंकि सिस्टम मेरा पुराना है, लैपटॉप जो मेरा है वो पुराना है और उसमें मुझे इसे फास्ट करना है। तो फास्ट करने के लिए मुझे ना अपना ये एसएसडी लगाना है सॉरी। तो एसएसडी को यहाँ पे लगाएंगे। पहले हम इसे अनबॉक्स कर लेते हैं, ठीक है। तो हम फर्स्ट इसके रैपर को फाड़ लेंगे और उसके बाद इसमें निकालेंगे। देखें कहाँ पे हमारा जो है एसएसडी रखा हुआ है। ये भी हमारा कुछ एसएसडी आया हुआ है, इसमें ये बिल दे रखा है इन्होंने, सारी से सीधा देते हैं कम से कम। यहाँ पे लिखा हुआ है 2724 टोटल, ओके। तो इतना मुझे लगा। ये 500 GB का हार्ड डिस्क है मेरा। ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है 500 GB एसएसडी, सॉरी कन्फ्यूज हो जाता हूँ बार बार में। तो ये मेरा क्रूशियल का BX500 है। तो चलिए इसे भी ओपन करते हैं। कहाँ से होता है भाई ओपन? हाँ ठीक है, यहाँ पे कुछ स्लिप्स लगा हुआ है, इसे भी हटाएंगे। आप भी हट जाओ यार, ठीक है। तो मुझे लग रहा है इसमें भी कोई कवर दे रखा है क्या? हाँ, इसमें भी कवर दे रखा है। बहुत सारे कवर के अंदर पैक करके दिया जिससे इसकी सेफ्टी रहे। इसके अंदर भी एक क्रूशियल एसएसडी का निकला हुआ है। ये हमारा एसएसडी है, ठीक है, 500 GB का एसएसडी है। काफ़ी हल्का इसके अकॉर्डिंग इसका वजन देखा जाए तो वो आधे से भी कम है। तो चलिए इससे भी ओपन कर लेते हैं, देखते हैं। ओपन करने के बाद इसमें एक मैनुअल कुछ लिखा हुआ है, कैसे क्या स्टार्ट करना है, कैसे ओपन करना चाहिए। वो ऑलरेडी आपको पता है। अगर आप एसएसडी चेंज करना जानते हैं तो ये सब करना की ज़रूरत नहीं है। ये सब हटाते हैं, ये भी हटाते हैं, और हमारा बिल है वो तो मैंने पे कर दिया, तो वो भी हटाते हैं। ये इसका कवर है, ये भी रख देते हैं यहाँ पर। हमारा काम है इसका। तो चलिए इसे हम लगाते हैं। लगाने के बाद इसमें थोड़ा विंडोज़ जो है वो इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के बाद आपको दिखाएंगे, ठीक है। तो वो वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा, बट आपको मैं यहाँ पे लाइव इसको जो कितना फास्ट में चलेगा ये करके दिखाऊंगा। तो चलिए बने रहिए इस वीडियो में। मैं अपने एसएसडी को लगाता हूँ। देखिए यहाँ पे जैसा ये लगा हुआ था मेरा हार्ड डिस्क, वो उसी अकॉर्डिंग इसमें उसी तरीके से जो है लगाएंगे। और इसमें ये टेंशन नहीं है कि जैसे हार्ड डिस्क को हमें काफ़ी कैरी करना पड़ता है, मतलब लैपटॉप पे भी आराम से रखना पड़ता है, जिससे हमारा हार्ड डिस्क ख़राब ना हो, क्योंकि इसमें कुछ भी ठोकर लगने से या कुछ भी चोट लगने से ये ख़राब हो जाता है। बट हमारे एसएसडी में ऐसा कुछ नहीं होता है। ये आप अगर इसे ऊपर से डाल दोगे नीचे फिर भी ये इसमें ख़राब होने वाला है, क्योंकि जैसा हमारा मेमोरी कार्ड या पीडी होता है उसके तरीके से होगा। मैं किसी दिन आपको इसे खोल के भी दिखाऊंगा, ठीक है। अगर आप कमेंट करते हो तो मैं आपको खोल के दिखाऊंगा इसके अंदर क्या क्या होता है। तो चलिए हम अपने जो पैनल था उसे लगा लेते हैं। जैसे मेरा पैनल लगा हुआ था इससे मैं अपने पैनल को लगा लूँगा और इसे बंद कर लूँगा। और चलिए हम इसे ओपन करके देखेंगे, क्योंकि इसमें अभी कोई ऑपरेटिंग सिस्टम पड़ा तो नहीं है, बट इसमें अभी विंडोज जो है वो इंस्टॉल करके देखेंगे। तो फर्स्ट हमारा जो पुराना लैपटॉप है इसका बैटरी भी डेड हो गया, तो मैं इसे चार्जिंग पे ही चलाता हूँ। तो चलिए देखिए अभी ओपन करेंगे। इसमें कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होगा, ये देखिए। तो चलिए इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करते हैं। ये रहा हमारा बूटेबल पीडी, जिसे हम लगा के भी यहाँ पे इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करेंगे। तो हमको अपना बूट की दबाना है, ठीक है। सॉरी मेरा सिस्टम ऑन हो गया। हम जैसे इसके पावर ऑन करेंगे और मेरा बूट की इसमें F12 है, ठीक है। तो मिनिमम आपका जो भी सिस्टम होता है सिस्टम के अकॉर्डिंग बूट की होते हैं, ठीक है। तो मेरा बूट की ऐसे काम नहीं कर रहा है, क्योंकि मुझे फंक्शन के साथ में दबाना पड़ेगा। तो क्योंकि लेनोवो में हमेशा याद रखना सर, जो भी हो आप अगर लेनोवो यूजर हो तो फंक्शन की के साथ में ही ये बायोस में भी काम करती हैं, ठीक है। तो हम इसे ऑफ़ करेंगे और थोड़ा वीडियो को पॉज करेंगे, क्योंकि मेरा हाथ जो है ना इतना बड़ा नहीं है भाई।
ठीक है। F12 दबाने के बाद देखिए यहाँ पे हमारे पास ये आ गया है। तो हमारा USB EFI SanDisk का ये आ गया मेरा। तो USB HDD है, और जो मेरा ये लगा हुआ है ये भी HDD ही शो कर रहा है यहाँ पे, बट नहीं SSD है भाई, ठीक है। तो इसे मैं एंटर करूँगा। तो फर्स्ट हम अपना जो है कंट्री सिलेक्ट करेंगे। कंट्री मेरा इंडिया है भाई, तो वेयर इज इंडिया, मिल गया इंडिया। तो हम यहाँ पे इसे इंडिया सेलेक्ट करेंगे, एंटर करेंगे, टैब दबाएं, फिर नेक्स्ट किया, ठीक है। उसके बाद हम अपना ये इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे। सेटअप जो है वो स्टार्टिंग लिखा हुआ है, सेटअप यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है। तो अभी मेरे सामने यहाँ पे आया है कि प्रोडक्ट की डालें, तो मेरे पास अभी प्रोडक्ट की पड़ा हुआ है, ठीक है। तो प्रोडक्ट की इसमें डाल लेते हैं, फिर तो फ्रेंड्स मैंने अपना लाइसेंस की है वो डाल दिया है। डालने के बाद आप यहाँ पे एक्सेप्ट करेंगे। एक्सेप्ट करने के लिए आप स्पेस बार भी दबा सकते हो और एंटर करेंगे तो नेक्स्ट हो जाएगा। मुझे कस्टम इंस्टॉल पे लाना है। अगर आपको विंडो इंस्टॉल करना है तो आप वीडियो को थोड़ा स्किप कर सकते हो, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे पार्टीशन बनाने हैं, इसमें सिर्फ मुझे दो पार्टीशन बनाने हैं। एक मुझे सिर्फ 100 GB देना है, जिसमें मैं अपना ये रखूँगा, तो 10 24 100, सॉरी मैंने नम लॉक नहीं ऑन किया, तो मुझे 10 24 100 मैं डाल के अप्लाई कर दूंगा। तो मेरा जो 100 GB है मैं उसमें पार्टीशन बना रहा हूँ। 100 GB पे ही मैं यहाँ पे विंडो इंस्टॉल करूँगा, और अदर मैं यहाँ पे अपना डाटा रखूँगा। तो उसे भी मैं न्यू बना के यहीं से डाल दूँगा, क्योंकि बाद में मुझे पार्टीशन बनाना पड़ेगा, तो यहीं से बना लेता हूँ। ये मेरा बन गया, और यहाँ पे इसे फॉर्मेट भी कर लूँगा, क्योंकि ये पार्टीशन बनाने के बाद उसे फॉर्मेट करना पड़ता है। तो और जो मैंने विंडो के लिए फर्स्ट पार्टीशन बनाया उसे फॉर्मेट नहीं करूँगा, वो ऑलरेडी हो जाएगा, क्योंकि इसमें विंडो इंस्टॉल करना है। और नेक्स्ट करूँगा। तो चलिए देखिए यहाँ पे जो हमारा विंडो वो स्टार्ट हो गया है, और हमारा जो ये हार्ड डिस्क था उससे ये फास्ट चलेगा। तो अभी इसमें जो है ना विंडो इंस्टॉल होना स्टार्ट हो गया है। तो देखिए यहाँ पे मतलब उस हिसाब से जो चलता है, हमारे हार्ड डिस्क में विंडो इंस्टॉल करते हैं तो कितना स्लोली चलता है, यहाँ पे इंस्टॉल भी जल्दी हो रहा है उससे, ठीक है। तो चलिए थोड़ा वेट कर लेते हैं, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, तो थोड़ा वीडियो को हम मतलब पॉज करेंगे। तो लीजिए मेरा भी 10 मिनट नहीं हुआ सही से, मेरा जो विंडो है वो इंस्टॉल हो चुका है। अभी नेक्स्ट करेंगे, अपना PD जो रिमूव करेंगे। तो मेरा सिस्टम जो रीस्टार्ट हो रहा है। तो फ्रेंड्स चलिए गेटिंग रेडी चलने लगा है हमारा। तो इसमें थोड़ा टाइम लेगा, क्योंकि विंडो इंस्टॉल हो रहा है अभी तो कॉपी हो रहा था। तो चलिए थोड़ा वीडियो को फिर से पॉज करेंगे, और जब हमारा विंडो कंप्लीट इंस्टॉल हो जाएगा उसके बाद हम देखेंगे हमारा विंडो मतलब हमारा PC वो कैसा चल रहा है। क्योंकि मेरा सिस्टम पुराना होने की वजह से Core i3 है, बट मेरे हार्ड डिस्क से ये बहुत स्लो चल रहा था। और मैंने एक SSD मंगाई थी, वो 250 GB की थी, तो उससे मेरा काम नहीं चल रहा था, इसलिए मैंने यहाँ पे 500 GB का हार्ड डिस्क SSD मिला के इसमें लगाया है। तो देखते हैं ये कैसा वर्क करता है। मैंने पिछली बार WD का मंगाया था, इस बार मैंने इसके रेटिंग वगैरह देखे हैं कि क्रूशियल का अच्छा दिखा रहा है। तो अभी चलिए तो इंस्टॉल होने के बाद इसका भी जो है टेस्ट लेंगे कैसा काम कर रहा है। चलिए SSD होने के अकॉर्डिंग चलना तो अच्छा चाहिए, तो थोड़ा वेट करते हैं फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स इसमें कुछ ज़्यादा टाइम नहीं लगा, मुझे लग रहा है कि हाँ ये सही है, क्योंकि सही क्या SSD सही होती हैं, बट मेरे अकॉर्डिंग लग रहा था कि ऐसा ना हो, कि क्योंकि पहली बार मैंने इसे मंगाया है तो थोड़ा डाउट होता है ना पहली बार कोई भी चीज़ आती है। तो आप भी देख सकते हो इसका जो है ना प्रोसेसिंग अच्छा खासा दिख रहा है। तो अभी चलिए इंस्टॉल करके आपके सामने करके दिखाते हैं। कंटिन्यू विद लिमिटेड सेटअप, क्योंकि बाद में हम इंस्टॉल कर लेंगे। तो चलिए देखिए अभी कितना फास्ट चल रहा है। वैसे मेरा ये लैपटॉप ऐसा चलने लगा था, अभी कुछ भी करना चाह रहा था तो मैं अभी मैंने कुछ इसको टास्क दिया है तो ये 10 सेकेंड या 20 सेकेंड के बाद उससे करता था। तो चलिए मुझे थोड़ा खुशी हो रहा है कि हाँ ये लैपटॉप मेरा सही चलने लगा।
बट कंपनी नहीं होने की वजह से मतलब पहले मैंने WD का मंगाया, WD का मेरे पास शायद हार्ड डिस्क भी है, तो WD के बारे में पता है। क्रूशियल मैंने फर्स्ट टाइम मंगाया तो थोड़ा मुझे डाउट हो रहा था कि ये कैसा चलेगा कैसा नहीं चलेगा। तो अभी तो इंस्टॉलेशन पे मुझे लग रहा है कि सही चल रहा है। जब इसकी प्रोसेसिंग देखेंगे तब पता चलेगा कि हाँ इसे इसका जो मैक्सिमम स्पीड है वो क्या है। ओके, चलिए इंस्टॉल भी अच्छे से हो रहा है, आप देख सकते हो, ज़्यादा टाइम नहीं ले रहा। वरना ये जो जस्ट ए मोमेंट होता है यही सबसे मेन पार्ट होता है विंडो इंस्टॉलेशन का, अगर आपने किया होगा तो। ठीक है, तो यहाँ पे चलिए नाम डाल देते हैं अपना। मैंने नाम डाल लिया, एंटर कर लिया है। पासवर्ड मुझे लगाना नहीं है क्योंकि ऑलरेडी पासवर्ड लगेगा जब भी मैं इसमें अकाउंट सेटअप करूँगा, तो कॉर्टेना मुझे नहीं चाहिए। अब देखते हैं ये कितना टाइम लेता है, क्योंकि ये भी जो ना विंडो इंस्टॉलेशन में टाइम लेता रहता है। अगर आपने विंडो इंस्टॉल किया होगा या आप विंडो इंस्टॉल होते हुए देखते होगे तो आपको पता है कि ये विंडो इंस्टॉलेशन में कहाँ पे ज़्यादा टाइम लेता है। तो दूसरा स्टेप जो है हमारा, एक फर्स्ट होता है गेट रेडी का, एंड एक जस्ट अ मोमेंट, एंड ये हमारा जो हाई वाला होता है ऑप्शन, यहाँ पे सबसे ज़्यादा टाइम लेता है। तो देखते हैं हार्ड डिस्क के अलावा यहाँ पे SSD में कितना टाइम ले रहा है। गाइस कुछ ज़्यादा टाइम नहीं ले रहा है, सही है। तो फाइनली हमारा जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो इंस्टॉल हो चुका है। अब हम सर्च तो इसका जो है ना देखते हैं कि रीस्टार्ट की टाइमिंग क्या है। ठीक है, तो अभी तो यहाँ पे कुछ प्रोसेसिंग चल रही है, हो गई है। तो फर्स्ट हम अपना डिस्प्ले सेटिंग कर ले यार। क्योंकि ये इसका ओरिजिनल डिस्प्ले का रेगुलेशन है, तो अभी ठीक है। अब हम पहले फर्स्ट का रिस्टार्ट का मैं सेट जो सेकंड गिनूंगा कितने देर में रिस्टार्ट करता है। ठीक है, 47 10 सेकेंड हो चुके हैं भाई। गजब, इसने 10 सेकेंड में इसे शट डाउन किया है और उसके बाद 10 सेकेंड ही इसे लगे हैं ऑन होने में। तो अभी टाइम काउंट कर सकते हो, आपके सामने लाइव मैंने ये किया है। ठीक है, तो 10 से 20 सेकेंड लगते हैं इसे रिस्टार्ट होने में, और अगर आप इसे नॉर्मली ऑन करोगे तो 10 सेकेंड, मतलब स्पीड इसकी अच्छी खासी चल रही है। तो जो है फाइनली हमारा जो हार्ड SSD था मैंने रिप्लेस कर दिया और अच्छा वर्क भी कर रहा है। और सबसे ज़्यादा जो रिस्टार्ट में ही टाइम लेता है विंडोज 10 या जो भी अब आपका नया है। तो अभी किसी टाइम में इसको विंडो 11 में अपग्रेड करने वाला हूँ। आपको कैसे करना है ये मैं आपको बताऊंगा। उसके अलावा अदर कोई आपको इशू आता है विंडोज़ में या लैपटॉप में, आपके किसी भी तरीके का सवाल हो तो मुझे कमेंट करके बता सकते हो, मैं आपके सवालों का जवाब दूंगा। तो चलिए, हमने अपने लैपटॉप को सेटअप कर लिया है। आप भी करना चाहो तो आप इसे मंगा सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा। अगर आपको लेना हो तो कोई रेफरल नहीं है, बट आप वहाँ से इसे मंगा सकते हो। तो चलिए, आज का वीडियो इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। टेक केयर, बाय बाय। और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।